क्या आप सूखी खांसी और गले में जलन से हो परेशान? तो आज हम बात कर रहे हैं एलेक्स सिरप के बारे में, जिसमें मुख्य दवा डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन, फेनिलफेरिन और क्लोरोफेनेरमिन जैसे सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं, जो कि सूखी खांसी, गले में जलन वाली खांसी, नाक बंद होने की समस्या को राहत देने में हेल्प करते हैं। ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल का काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है ये। कुछ साइड इफेक्ट ये शो कर सकता है, जैसे नींद आना, चक्कर आना, उल्टी आना जैसी समस्या हो सकती है। आप अपने डॉक्टर की एडवाइस से इस प्रोडक्ट को यूज़ करिएगा। एमआरपी की बात कर लें तो ₹154 में आपको नज़दीकी दवा घर पे मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करें। बाय बाय।